अस्सलाम व्यूअर्स, आज मैं आपको टोयोटा एक्वा और प्रियस सी के क्लाइमेट कंट्रोल के बारे में कुछ मालूमात दूंगा कि ये बटन जो हैं इसके ऊपर क्या क्या करते हैं और ये नॉब क्या करता है। पहली चीज़ ये है कि आपने अगर एसी अपना ऑन करना है तो आप अपना ऑटो का बटन दबा दें, ये वाला, और आपका एसी ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा, उसका फ़ैन भी ऑटोमेटिक हो जाएगा। दूसरा तरीका ये है कि आपने अगर एसी ऑन करना है तो आप फ़ैन वाला बटन दबा दें। ये मैनुअल है, ये ऑटो पे नहीं है। अब ये बटन सब करते क्या हैं ये मैं आपको बताता हूँ। ये वाला जो बटन है, ये जब बटन हम ऑफ करते हैं तो जो हवा होती है जो बाहर से भी गाड़ी के अंदर आती है, और जब इसको बटन को दबाते हैं तो ये गाड़ी अंदर की हवा को अंदर ही साइकिल करता है, अंदर ही घुमाता है। इस बटन से आपके जो मोड्स हैं वो चेंज होते हैं। मतलब कि अगर हवा या तो आपके ऊपर वाले वेंट से है या नीचे वाले वेंट से है, अभी ऊपर और नीचे वाले वेंट से आ रही है। आप सिर्फ नीचे वाले वेंट में है, आप नीचे वाले वेंट पे और विंड स्क्रीन पे है, आप सिर्फ ऊपर वाले वेंट पे। ये आपके फ़ैन कंट्रोल है, इसे तेज़ करना, और फ़ैन तेज़ इससे कर सकते हैं, इससे फ़ैन आहिस्ता। इससे एसी ऑफ होता है पूरा फ़ैन के साथ, इससे आपका एसी ऑटो पे होता है, इससे आपका एसी ऑन ऑफ होता है। और ये ये टेम्परेचर कंट्रोल है, क्लाइमेट कंट्रोल। इससे अगर आप राइट पे करेंगे तो आपकी गाड़ी जो है वो गर्म टेम्परेचर की तरफ जाएगी, डिग्री बढ़ते जाएंगे, 30 डिग्री हो गया ये। और अगर आप लेफ़्ट पे साइड पे जाएंगे तो ये आपकी गाड़ी ज़्यादा ठंडी होगी, बिल्कुल लो पे गाड़ी सबसे ज़्यादा ठंडी होगी। ये रेयर और फ्रंट डिफॉगर है। अगर आपकी अगली स्क्रीन पे या पिछली स्क्रीन पे धुंध आ जाए या स्क्रीन फॉग हो जाए तो आप फ्रंट स्क्रीन का डिफॉगर ऑन कर दें, ये वाला, ये फ्रंट स्क्रीन का डिफॉगर है। और ये रेयर स्क्रीन का, दोनों एक साथ भी ऑन कर सकते हैं और अलग अलग भी ऑन कर सकते हैं आप। ठीक है, ये अब ऑफ हो गया फ्रंट वाला, और अब पिछला वाला ऑन हो गया, ये ऑफ हो गया। जब आपकी कार इको मोड में होएगी, इको मोड में जब आपकी कार होएगी तो आपका एसी जो है वो कम इफेक्टिव होएगा। मतलब कि उसकी जो ठंडे करने की ताकत होएगी वो कम हो जाएगी। तो अगर आपने इस एसी को ज़्यादा स्पीड में चलाना है, ज़्यादा अच्छे तरीके से चलाना है, तो आप उसको इको मोड ऑफ कर दें अपना गाड़ी का। और ये थी आज की वीडियो। अल्लाह हाफिज़।